मेरे प्यारे मेरा वो क्या हाल है? ठीक बस ठीक है। मैं साजन जगीरदार तो दे साजन जगीरदार व्लॉग यार रात दी मैं वीडियो बनाई है। मैं तो देख तक पता था उसी आते दी अहमद मुशर के अंधारी बहुत तेज आंधी पिटाई खड़ी है ये और तक मैं दिखावा इधर आवाज भी सुनीदा पिया उसी चाचू ने पटकियां मेरे पता लगता पिया उसी के किवें के उठदे मैंने तो किवें चाचू ने बैठे लगता पिया उसी के मेरे सिर दे बाल शाले हल्दे खड़े उसे ना ना कोई पता लगता पिया उसी किवें अंधारी है बड़ा पता ये देखो आज से थोड़ा जिने मैं आके मैं यार ना बोले वीडियो ही बड़ा ऊंचा या सारे ठीक हो घर बार सारे ये तो चंगी मेहरबानी कर दे मेरा कर रही भाई बस रह की मेरा पर मेहरबानी उसी बस ये गरीबा ना ये छोटे मोटे काम की तरह कैसे हमारे साथ बस ये जो फिरा एक छोटा जैसा सामान करते मेरे चैनल सब्सक्राइब जरूर करें घट थी ये कि हवा शां काम कर गई हवा शां करा उससे चिको निकलता पे और पता लगता पे उससे पहले मुझे तो नहीं पता ठीक है फिर वो खुदा हाफिज़ इंशाल्लाह।